बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नदीम और आप देख रहे हैं जदीद फार्मिंग विद डॉक्टर नदीम। आज हम बात करेंगे जानवर की ज़िंदगी के उस इंतहाई अहम तरीन हिस्से की, जिसकी अगर आप देखभाल करना सीख जाएं तो ना सिर्फ अपने जानवर से 15 से 20% एक्स्ट्रा दूध ले सकते हैं, बल्कि एक तंदुरुस्त और तवाना बच्चे की भी पैदाइश को यकीनी बना सकते हैं और इसके साथ साथ ही हमल ज़ाया होने के ख़दशात से भी बच सकते हैं। और इसका एक और फ़ायदा जो मैं आपको बताता चलूँ वो ये होगा कि आपका जानवर जो हीट में प्रॉपर नहीं आता तो इस तरह के मसाइल से भी आप छुटकारा हासिल कर लेंगे। जी हाँ, और ये दौरानिया है जानवर के गब्बन होने के आखिरी 3 महीने का, यानी कि वो पीरियड जिसमें आप जानवर को खुश्के पे रखते हैं, जानवर से दूध नहीं लेते हैं। अब गाय और भैंस का अगर खुश्की का पीरियड देखा जाए, यानी कि लास्ट ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी का, या वो टाइम जिसमें आप जानवर को ड्राई रखते हैं, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया है, वो गाय में होता है 60 दिन और भैंसों में होता है 90 दिन। अब लेकिन चूँकि अब जिद्दत आ रही है और चीज़ों में आहिस्ता आहिस्ता से तब्दीलियाँ आ रही हैं, तो अब ये दोनों का, गाय और भैंसों दोनों का 90 दिन कर दिया गया है। ये रेस्ट पीरियड भी इसको बोला जाता है। तो जितना आप रेस्ट देंगे उतना आप प्रॉपर और अच्छा वर्क कर सकेंगे। अब ड्राई करने का मकसद जो यही होता है कि आपने अपने जानवर को अगले सूबे के लिए तैयार करना है। और ड्राई करने का मैं आपको मेथड भी बताऊंगा और फिर इंशाल्लाह आप देखते रहिए। मैं आपको आखिर में इंतहाई बेहतरीन, सस्ता और ग़िज़ाइयत से भरपूर वंडा भी बनाना सिखाऊंगा, जो कि आप अपने गब्बन जानवरों को दें, जिससे आपको ये सारे मकासद हासिल होंगे जिनका मैंने आपसे ज़िक्र किया है। तो ड्राई करने के लिए जब आप जानवर को जाते हैं तो इसका बड़ा आसान सा ये तरीका है कि आप अगर जानवर से दिन में 3 बार दूध ले रहे हैं तो फिर उसको दिन में 2 बार कर दें, यानी कि आपने उससे 12 घंटे के बाद चवाई लेनी है। दिन में 2 बार हो गई 24 घंटे में। फिर अब आप उसको 24 घंटे पे ले जाएं, यानी कि पूरे दिन में 1 बार चवाई करें। फिर आप अपने ही उसी जानवर को जो है आप 48 घंटे पे ले जाएं और फिर अब जब आपने उसकी आखिरी चवाई करनी है तो आपने उसका भरपूर दूध जो है उसके हवाने से ख़ाली कर लेना है। अगर रह गया तो फिर ये इन्फेक्शन का बाइस हो सकता है। और फिर आपने मार्केट से बड़ी आसानी से अवेलेबल होती है इंट्रा मेमोरी ट्यूब, वो आपने एक एक टीट में वो जो है ना चढ़ा देनी है। वो ट्यूब आपने लाजमी लगा देनी है। ये एक उसका एक प्रॉपर तरीका है ड्राई करने का। साथ ही जानवर की खुराक भी कम करते होते हैं। ये सारे तरीके आपने उसके ड्राई करने पे अप्लाई करने हैं। अब जब आपका जानवर ड्राई हो गया तो ये 15 दिन का प्रोसेस होता है। मतलब आपने उसकी ग़िज़ाई तौर पे भी इसको थोड़ी सी कम उस वक्त सिर्फ 15 दिन के लिए ना, तो पीछे रह जाते हैं 65 दिन 90 दिन में से। अब आप एक और तरीका ये भी है ड्राई करने का कि वो 48 घंटे पे आप ले आए जानवर को, फिर ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन लगा दी। इससे उसके दूध की भी कमी कम हो जाती में भी कमी आ जाती है और जानवर बहुत सारे इन्फेक्शन से भी बच जाता है। तो आप इन दोनों, या तो ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन भी लगा सकते हैं, आप किसी भी इंट्रामेमोरी ट्यूब से एक टीट में वो ट्यूब चढ़ा सकते हैं और उसके बाद फिर टीट डिप करके अपने जानवर को फ्री और एक सेपरेट क्लोज़अप में उनको ले आएँ जिधर जानवर जो कि बहने के करीब हों। और आपने अब जिस जगह पे लेके जाना है वो ख़ास तौर पे इस बात का ध्यान रखना है कि उधर कोई भी ऐसा जानवर आपका मौजूद ना हो जो कि अबॉर्शन के बाद पड़ा हो। उससे हो सकता है कि जानवर को ब्रुसेलोसिस, और हमारे जो अब मौजूदा हामला जानवर है जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं, वो बेचारा भी ब्रुसेलोसिस का शिकार हो जाए और वो अपना हमल ज़ाया कर सकता है। आपने हवादार और रोशन जगह पे उसको रखना है और नमी की कमी हो जिस जगह पे आप उसे रखें। और फिर ज़रूरी ये भी है कि वो बहुत ज़्यादा सख्त जगह ना हो, स्लिप ना हो रही हो, या वहाँ पे कोई फाइटिंग काउज़ ना हो, या कोई ऐसा कुत्ता वगैरह ना हो जो उसके पीछे भागे। तो इस तरह आपने जो है ना बड़ी एहतियात बरतनी है। अच्छा, अब ये आपको पता कैसे लगेगा कि 90 दिन ही पहले हमने उसको कैसे 3 महीने को डिटरमाइन करें, कैसे उन 3 महीनों का हम तयन करें? तो मैंने आपको मेरी जो ब्रीडिंग वाली वीडियो उस पर मैंने बड़े डिटेल से आपको बताया हुआ कि आपने अपना ब्रीडिंग रिकॉर्ड रखना है, यानी कि जिस दिन आपने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की है अपने जानवर की, वो डेट आपने लिख देनी है। और फिर अगर उसके 3 हफ्ते तक किसी भी किस्म का कोई हीट साइन नहीं शो होता तो इसका मतलब है कि आपका जानवर मुबारक हो गब्बन है। और ये एक बड़ी कामयाबी होती है कि आपका जानवर इंसेमिनेशन के बाद गब्बन हो जाए। अब वो हो गया गब्बन, तो 45 दिन के अंदर आप उसके अंदर उसको चेक करवाएं। आप अल्ट्रासाउंड की तरफ भी जा सकते हैं, तो उससे आपको उसकी इवन उसके सेक्स का भी पता चल जाएगा और उसकी अबनॉर्मलिटीज़ अगर हैं वो भी पता लग जाएगी। तो अब आपको जैसे ही पता लग गया है तो 3 महीने के बाद से ही आपने अपने जानवर को या तो तेल
या तो घी देना शुरू कर देना है। और ये घी या तेल देने की मिकदार उसके पूरे जो है अगले 7 महीने तक आपने रखनी है जारी, और 4 से 6 लीटर तक आपने उसको घी या तेल देना है। तेल आपने तब देना है, जैसे अभी गर्मियों का मौसम है तो आपने उसको तेल देना है, ठंडा होता है, सरसों का आप तेल उसको दे सकते हो। घी की अगर मैं बात करूं तो देसी घी ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, जानवरों के लिए डालडा घी देसी घी से भी ज़्यादा बेहतर है। ये फिर एक साइंटिफिक डिस्कशन है जिसको हम बाद में आपसे ज़रूर करेंगे शेयर। तो आपने जो है ख़र्चा भी बच जाएगा आपका, और आपको आसानी से जो डालडा घी अवेलेबल है वो देना है। या तो फिर आप रोज़ाना की बुनियाद पे उसको 100 ग्राम सरसों का तेल या घी दे, डालडा घी या जो तेल आपने देना है उसको, या फिर हफ्ते बाद एक पाव दे, और 7 महीने तक आपने उसको जारी रखना है। ये आपका हो गया घी का। अब अगर स्टैंडर्ड्स देखा जाए कि गबन जानवर को खुराक कैसी देनी चाहिए, तो वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। 3.5 लिख भी सकते हैं आप, 3.5 किलोग्राम उसको कंसनट्रेट चाहिए होता है। कंसनट्रेट होते हैं वो ग्रेन्स और जिनकी मिकदार सीपी की 15% से ज़्यादा होती है, जिसमें आपके दलिया आ जाता है, जिसमें बाजरा आ जाता है, जिसमें मकई का दलिया और गंदम का दलिया, जिसमें वंडा, ये सारी चीज़ें आ जाती है। ये कंसनट्रेट है जो इसको 3.5 किलोग्राम चाहिए। ग्रीन पाउडर चाहिए उसको, वो 25 से 35 किलोग्राम उसकी जो है रिक्वायरमेंट होती है डेली की। और उसके साथ उसको ड्राई पाउडर चाहिए, जिसमें आप अपनी तूड़ी को भी कह सकते हैं, परालियाँ भी होती हैं, या उसको हे भी जो है ड्राई पाउडर में शुमार होता है। तो ये इसकी जो है ज़रूरियात हैं। अब अगर हम जो मकासद मैंने पहले आपसे डिस्कस किए उनको हासिल करना है, तो उसके लिए आप अपने वनडे की तैयारी का जो तरीका है वो ज़रूर लिख लीजिए। ये आपके बहुत काम आने वाला है। वनडे की तैयारी या उस आमेज़िश का मैं आपको एक दिन की बता रहा हूँ, अगर आप बाद में, बल्कि मैं इसको 100 किलोग्राम का भी हवाले से बता सकता हूँ। एक दिन के हवाले से अगर हम बात करें तो आपने कॉर्न ग्लूटन या खल अगर आपके पास मौजूद है तो वो आपने आधा किलो ले लेनी है। इसके अलावा आपने क्या करना है, आपके पास मौजूद हो सोयाबीन मील आपने आधा किलो लेना है, आधा किलो आपने चोकर लेना है, और आधा किलो ही आपने राइस पॉलिश लेनी है। मिनरल मिक्सचर आपके पास जो है आपने जो इस्तेमाल करना है, क्योंकि बढ़ोतरी होती है आखिरी 3 महीने में बहुत ज़्यादा आपके जो जानवर के फिटनेस की, तो उसे कैल्शियम की ज़रूरत होती है और बहुत सारे नमकियात की ज़रूरत होती है। तो आपने 50 ग्राम उसके अंदर शामिल करना है। और जब जानवर हमारा हामला हो तो ये भी कोशिश करनी चाहिए कि उसे कब्ज़ ना लगे, तो आपने 50 ग्राम इसके अंदर मीठा सोडा भी डालना है। और इसके साथ साथ आपने 100 ग्राम वही तेल जो मैंने आपसे कहा था कि चौथे महीने से ही स्टार्ट हो जाए और पूरे 7 महीने तक आपने उसको देना है, वो आप 100 ग्राम। तो ये टोटली बन जाता है कोई 3 किलो 200 ग्राम। ये आपने उसको, ये रोज़ाना की बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ देना, और ये कोई 38 से 43 रुपए किलो के करीब इंशाल्लाह ताला आपको पड़ेगा। तो आप ये अगर उसको खिलाएंगे तो इंशाल्लाह ताला ना सिर्फ आपका जानवर बेहतरीन तौर पर ग्रोथ करेगा, बल्कि आपके जानवर के शिकम में जो है परवरिश पाता हुआ बच्चा भी सेहत तो तंदरुस्ती के साथ आपको हासिल होगा, और आपके जानवर का हवाना भी पूरी तरह से बनेगा, और आपका जानवर अगली बार हीट में भी पूरे से आएगा, क्योंकि उसको उसके जिस्म की जो है हरकत व सकनात बरकरार रखने के लिए तवानाई भी मिली, और उसके बच्चे की बढ़ोतरी और ग्रोथ के लिए पूरी आपने ग़िज़ाइयत भी उसको मुहैया की। तो ये एक सिंपल सा प्रोटोकॉल है जो आपने फॉलो करना है आपके गबन जानवर की तैयारी में। और इन सारे जो है मामलात में मैं आपसे गबन जानवर की तैयारी के हवाले से एक और बात करता चलूँ, और वो आपने ज़रूर उसको फॉलो करना है। और वो ये है कि आपने जब भी जानवर के करीबी दिन हो सोने के, तो आपने उस पर बड़ी कड़ी नज़र रखनी है। वो तभी रख सकेंगे जब आपका ब्रीडिंग रिकॉर्ड आपके पास मौजूद होगा। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर रात की किसी पहर में काविंग हुई है और लग रहा है वो नॉर्मल ही हो गई है, तो बच्चा किसी भी जानवर के नीचे आ सकता है, खून की बू पाकर कुत्ते आ सकते हैं, वो अपनी माँ के ही नीचे आ सकता है, या अगर उसने रात को उस काविंग हुई है तो सुबह को जाके अगर खुदा ना खास्ता आप शाम में उस तरफ चक्कर लगाते हैं, तो फिर आप खुद सोचें कि उसको पूरा बोली नहीं मिलेगी। वो मामलात सारे हैं साथ साथ हैं। अब आपका जानवर की अगर पूरी प्रॉपर कविंग हो गई और आपने वो सारे जो लाज़मात मैंने बताए थे उसके लिए करने वो आपने किए, तो 2 से 8 घंटे के अंदर उसको जेर को निकालना चाहिए। अगर आपका हैवाना जानवर का ज़्यादा सोजिश कर जाता है, इख्तियार हो जाती है, हवा टाइप लगता है कि भरी हुई है, तो आपने उसका भंडा कम कर देना है, कंसनट्रेट की मिकदार आपने कम कर देनी है। और दूध उसको जो है आपने पहली बार उसको सिर्फ़ और सिर्फ जो है 70% के करीब जो चवाई करनी है, ज़्यादा आपने चवाई नहीं करनी, 30% आपने रखनी ही है उसके नीचे।
क्योंकि वो अचानक से ही कैल्शियम का जब जाता है तो फिर उसको सोतक की बीमारी भी हो सकती है। और आप इस सोतक की बीमारी से बचने के लिए, जिसको हम मिल्क फीवर कहते हैं, आप अपने जानवर को 2 हफ़्ते पहले विटामिन ए, D3, E का इंजेक्शन भी लगा सकते हैं अगर आप ये आपसे कोई उसकी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरे करने में कोई कोताही और कोई कमी रह गई है। तो अगर आप ये करते हैं तो ये इंतहाई अहम पीरियड है आपके जानवर के लिए और ये बहुत फ़ैसला कुल मरहला है। तो आपने जो है इन सारी चीज़ों का ख्याल रखना है और ये चीज़ें उसको पहुंचानी है। कुछ लोग होते हैं कि यार अब तो दूध दे नहीं रही है, हमारे खैर डेयरी फार्म लेवल पे जो फार्मिंग कर रहे हैं हज़रात, वो तो बहुत ख्याल रखते हैं इस चीज़ का। अब मैंने ये वीडियो हमारे उन फार्मर्स के लिए बनाई है जिनको आके कोई गाइड नहीं कर रहा, तो जिनको आके कोई बता नहीं रहा, तो मैं आपको बता रहा हूँ आप ये लगाएँ, ये इन्वेस्टमेंट इंशाल्लाह ताला आपको बड़े अच्छे रिटर्न्स के साथ आएगी। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए और आप मुझसे अपने जो भी जिस भी टॉपिक पे कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट में अपना वो मसला शेयर करें। मैं इंशाल्लाह ताला उसके बेहतरीन हल के साथ हाज़िर हूँगा। खुदा।